Thank you. Very good evening to one and all present for today's MTP program. On behalf of MTC Global family, I extend all of you belated Merry Christmas and a very happy and prosperous New Year 2024. And thank you so much for your presence for this wonderful MDP program. I myself actually very much interested for this session because I am not from finance background and also don't have much knowledge on this, you know, the social bonds and green bonds. So I'm also looking forward. I'm sure that there will be a lot of takeaways. And thank you once again. And we have with us Dr. Shalini ma'am, who is a professor of finance in prestigious Chandigarh University and an alumnus of IIM Ahmedabad. Thank you so much, ma'am, for your presence. Right, sir. Thank you, sir. Thank you very much. So let me start my today's session. A very good evening to one and all present here. So let's start with the investment opportunities in India. Basic topic is this. The topic is, let me share my screen first, right? It is not there. Is my screen visible to all of you? Yes, ma'am. Is my screen visible? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So let's start with this. Investment opportunities in India. So this is our topic. And in this, we will be talking about some advanced investment opportunities. So let's start first of all with the shares. Or let me give a brief overview of what are we going to talk about today. So first is about the shares. Second is about the mutual funds. And third is about the bonds. And in the bonds, we will be covering, about the green bonds, social bonds, blue bonds, this much, right? And sovereign gold bonds. Okay, no, one more. That is called as masala bonds, right? So this is what we are going to talk about, the bonds and derivatives also, if the time will permit. So I'll be talking about derivatives as well. So futures, options. So these are the some advanced version of the investment opportunities that is available in India, right? So be with me, all of you. And so let's start with the shares first, right? So let's start with the shares. So everybody knows that when we talk about the share, so what is the difference between a share? This session, I want a participative session. I want all the participants to participate as well, right? So let's start with shares. So shares, anybody having any idea what exactly is the share? I'll be talking the basic concept of it as well, so that you should know what exactly is shares as well. Anybody here can tell me what is shares? It's simply a limited part of the retail investor as a bulk investor in any company. You're not properly audible, Sanjayji. Can you please be a little louder? It is a simple, smaller part of the investors in any organization as equity. Right. Okay, so let me tell you what exactly is shares, right? The companies, that is a public limited companies, right? They need funds. So what are the two ways for a company to get the funds is? First is debt and second is equity. So everybody of you know debt. Debt means loan from bank, from financial institutions, from general public, right?
So the company, they get, when the public limited companies, they need fund. So they can take the funds. There are two ways of getting the funds for a company. One is called as a debt. Second is called as an equity. Equity is owner's capital. Owner's capital, right? Owner's capital. So if you have the equity share of a company, so you become the owner of that company and you have the voting right with respect to number of shares. I'm telling you the basics also of this so that you can understand what exactly is a share, right? And why do you invest in shares? Like, what exactly is the term called a share, right? So I told you this thing, when the company is a public limited company and they need funds. So there are two ways to get the funds from. One is debt. Debt is called as a loan from a bank, financial institution or a general public, right? And the another way to get the finance is equity. Equity is ownership capital. And owner of that, he becomes the equity shareholders becomes the owner of that company. And he has the voting right with respect to number of shares as well. Please understand this as well. This is very, very important that you become the owner of that company to the number of shares that you are holding. And you have the voting right. If a company is taking any major decisions, you know, so you have the right to vote for that thing, right? So that is basically the equity, right? So let's say there is a Reliance company. Reliance company needs 100 crores, right? So let's say Reliance get funds from bank, let's say to the amount of 10 crores. And next, get funds from equity, let's say 90 crores, right? So this is when it gets the funds from the banks, this is called as the debt. And when it gets the funds from the equity, it is getting this money from whom? From the companies, other companies, general public, right? General public, companies, employees, right? So the company issues the shares, right? Equity shares worth rupees 90 crores. So from whom they are getting the funds from? That is company, general public and employees. Now, how do they do that? Let's say this Reliance company, they issues share. And what they will do is, they will issue notification that they are raising money and floating equity in the market. Are you people able to understand? Please raise your hands if you are able to understand. Are you able to understand what I'm telling you? Okay, nice. Okay. So Reliance, when it is issuing the shares, so they will issue notification in the market that they are raising money and floating the equity shares in the market, right? So iski jo ads hoti hai, wo aapko newspapers mein aati hai, aapke brokers, or there are many sources from where you come to know, right? So ab isko kya bolte hai? Initial public offer. Isko kya bolte hai? This is called as initial public offer. Jab company directly raising the funds from the market. When the company is raising the funds from the market, right? It floats notification through newspapers, brokers, etc. And this shares comes into the market. So we as a general public, right? We as a general public that can apply.
Let's say this is Reliance issue share. Okay. So what will happen? The general public will come and will buy these shares, right? So who other will come? Financial institutions will come and will buy these shares. Companies will come and will buy these shares, right? So this is one way of making an investment. You know, what happens is normally, जैसे रिलायंस का शेयर है तो इट इज कमिंग टू द मार्केट राइट द फेस वैल्यू डू यू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ द फेस वैल्यू एक्चुअली यू नो द एक्चुअल प्राइस ऑफ द शेयर्स व्हेन दे आर इश्यूड इज आइदर 10 और 100 बट दे आर इश्यूड मोर एट मोर प्राइस लेट्स से इसका जो शेयर है वो 700 रुपीस का इशू हुआ है मार्केट में राइट तो व्हाट विल हैपन इज जनरल पब्लिक विल कम फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस विल कम अदर कंपनीज लाइक दिस इज रिलायंस लेट्स से दिस इज LIC कंपनी राइट टाटा कंपनी दीज कंपनीज डिफरेंट कंपनीज दे विल ऑल्सो इन्वेस्ट into this shares जब IPO निकलता है initial public offer निकलता है उसकी जो actual value होती है एक share की that is around 10 or 100 right but वो open कितने पे होता है that depends on जो उसका price होता है वो different होता है वो 700 800 whatever it will be right वो calculations होती हैं will not be going into that in depth so market पे इस rate पे निकला और जब market उसके बाद क्या होता है दीज शेयर्स विल कम सो दिस इज वन वे ऑफ मेकिंग एन इन्वेस्टमेंट दैट इज एन IPO व्हेन द IPO हैज कम टू द मार्केट दैट इज कॉल्ड एज इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग डायरेक्टली द कंपनी इज इश्यूइंग शेयर्स टू द रिटेल इन्वेस्टर्स फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जनरल पब्लिक राइट सो दिस इज वन वे ऑफ मेकिंग एन इन्वेस्टमेंट सो यू कैन मेक एन इन्वेस्टमेंट दिस वे ऑल्सो नाउ व्हाट हैपन्स इज वंस दिस IPO Once this shares have come to these people, right? Now, let's say LIC company has got the shares of this Reliance company. Now, they want to sell it, right? So, how do they sell it? Buying and selling now, later on, how does it happens? That happens in the secondary market. Or that market is called as the stock market. Stock market may... I hope this point is clear. Any doubt till here? I hope this is clear to all. Koi doubt hai toh aap pooch sakte hain. Let me repeat. Okay, let me repeat this all again. What I have told you is, let's say there is a public limited company. They need funds. Humne Reliance ka example liya. Let's say they need 100 crore rupees. One way of getting the funds for the Reliance company is the debt. Debt is a loan, right? Let's say 10 crores ka loan they have taken from a debt or a bank. Now 90 crores also they need the funds. So what they will do is they will approach the general public, companies and employees to take these shares and give this company 90 crores. So this is called as an equity shares. When the company gets the money from this way, this is called as an equity share, right? So this is also called as initial public offering, right? So this is one way of investing. It means what? When the company is in direct contact with that of the general public, financial institutions and companies, and they're issuing the shares, right? So that is called as an equity shares. And the people can make investment here. यहाँ पर हम सब इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं एंड दिस इज अगर आपको ये शेयर्स मिल जाते हैं तो यू नो बहुत फायदा भी होता है इसमें व्हेन यू गेट्स द इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग नाउ वंस द शेयर दीज पीपल हैव गॉट द शेयर्स दे वांट टू बाय एंड सेल राइट तो उसके लिए व्हाट इज द सेकेंड स्टेप दैट इज द सेकेंड स्टेप इज द सेकेंडरी मार्केट और द स्टॉक मार्केट सो व्हाट इज द स्टॉक मार्केट लाइक
I'm giving you a brief, like, let's say, how do you trade in the stock market? Let's say there is a person. He wants to buy Reliance 100 shares. Right? So let's say there is another person, B. He wants to sell Reliance 100 shares. Right? So what they will do is, like, now these shares are held by these people. And how do these people get the shares? Through directly from that of the company. Right? Ye bhi humne dekha yahan se. Company ne equity shares issue kiye. Right? The people, they have got these shares. Now these people want to sell their shares. And there must be some other people who want to buy these shares. Right? So how does that process take place? Once the share are out of the company, they are traded on the stock market. And this market is also called as the secondary market. So how do the trading happens? So now what I'm trying to tell you, how does this trading happens? Ye jo log hain, how do they buy or sell their shares, right? So let's say there is a person A. He can be anywhere in India. Let's say this person is in Chandigarh. He is sitting in Chandigarh. So this person, let's say he is in Goa. Right? So how will they buy and sell shares with the help of the secondary market? So this is what I'm trying to tell you now. Let me remove these things from here. So how will they do it? So this person A, who wants to buy and sell shares. So what they have to do is, they have to open an account, open their account with a brokerage company. Please remember, every person who wants to buy or sell shares through secondary market, they have to open their account through a brokerage firm. Let's say the name of the brokerage firm is Zerodha. Yahan par hum likh sakte hain Angel Investor. I hope you are able to understand. Are you able to understand all this? Please raise your hands, or any questions, please ask. Any question till now? Okay, no. Okay, I think you are able to understand, right? So what happens is, let me take it to the another page. Okay, so angel investor, these are the brokering firms, right? So there is another person in between now. Just have to understand this. Now both of them, yahan par there is another person that is called as a clearing house. Are you people aware of this? You know, these concepts are very, very important, and everybody must know how the trading is being done. You know, this is very, very important. This is what I believe in. And everybody must know how this trading is happening. You know, clearing house of NSE or BSE. I hope you people have heard of these names, National Stock Exchange and Bombay Stock Exchange, right? So, you know, when you are buying and selling share, these two people, let's say, so they do not know each other. A does not know B and B does not know A, right? So who is in between these clearing house of NSE or BSE? So they are the mediocres. They are the people who ensure that this person A, he will get the shares, and he will also ensure that this B person will get the money of the shares, right? So this is exactly how you are trading through a stock exchange. When we are talking about the stock market, you know, there is NSE and BSE. Ye jitna bhi portal hai sara,
इंडिया में वो NSE और BSE नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज. सो दे हैव देयर प्लेटफॉर्म्स एंड दे फैसिलिटेट्स द एक्सचेंज ऑफ द शेयर्स between the buyer and the seller. Smooth flow of the exchange takes places with the help of NSE and BSE. So this is how the share market, the shares are traded through a stock exchange, right? So is tarah se aapki buying or selling hoti hai. And this person A or B, whoever wants to trade in shares, they should have a demat account. They all should have a demat account. And they should have a bank account. So these are the important things, you know. So this is the basic structure. Demat account, you know, India mein, there are two companies, that is NSDL and CDSL. CSDL hota hai, CDSL hota hai. Ek minute, let me check this. Ek minute de do. NSDL or CDSL, sorry. CDSL, right? This is CDSL, right? So these are the two companies that is holding, that is maintaining the demat account. Ye bhi hame pata hona chahiye. These are the two independent companies. They are maintaining the demat account of all the customers in India. Jab bhi aap shares ko demat account mein rakhte ho, so these are the two companies, either NSDL or CDSL. They are taking care of our shares. Right? We should know about this thing. Or here, how, who is taking care of the stock market? NSE and BSE. So, ye jitna bhi platform hai, all the platform that is being provided, where we are trading with the shares, that is provided by NSE and BSE. And all the companies' shares that is traded on, the stock market, so, and has to be registered with NSE and BSE. Let me repeat this again. All the companies whose shares are traded on the stock market, they have to get themselves registered with NSE and BSE. I hope this is clear about the share trading. And I hope this is clear about the share trading. Everybody else, I want each one of you to please participate. Clear hai sabhi ko? Okay, so this is how we trade in shares, right? And I think you must be knowing how you are given an account and all that. I hope you must be knowing. Or do you want me to show, like, you know, when we can trade, you know, we can trade with the help of a broker as well, or we can trade by ourselves. Once we have opened the account with the broker, we can trade with the help of the broker, or we can open our own account as well, right? So this is an example of Aditya Birla. Let me I'm not showing you the video. I'll just show you how it looks like. Maybe there must be some persons who have not invested into the shares. When you so I wanted to tell you ki, like, when you open your account, let's say with the any brokerage firm, so they give you a personal account. They give you a personal account, like Gmail account is your personal account. Jahan pe aap apni mails ko kholte hain, that is your personal account. So similarly, you are given a login, user ID and password. So you can have a screen like this, jiske upar the share prices of the companies will reflect. So this is a screen which you can see. When you log in, let me see ki log in, ek minute, let me kahan par hai log in, dekhte hain. Slightly positive, Sensex ye ek person ka account hai. This is a person's account, right? Like this way. So you are given a screen, and you are given an account where you can put your username and password and you can log in, right? And then you can start seeing the shares into this. So here you can see, let me pause it here. So you can see this, these are the symbol of the shares. This is equity shares. Bid rate, there are always two rates. One is the buy rate and second is the sell rate. There are always the two rates and there is a difference between two, right? So this is the last traded price.
percentage change, days high for a particular share, low, previous close, like this, all the information about the share is there. And if you want to place your request for the share, let me show you that as well, that screen. You can put your request to buy or sell through this screen only. Let me show you where it is. Look, this is here. So this is one screen that you will get, and this is another screen where you can put your order. If you wanted to buy it, you can open the buy screen. If you wanted to sell it, you can open the sell screen, right? And you can put your order. And if the order matches, right, like this, let's say this is person A who wants to buy Reliance 100 shares, and this is a person B who wants to sell Reliance 100 shares. Yahan sell karne, buy karne at the same rate. Let's say ye rate hai 100 rupees per share. Right? So, agar in dono ka match ho jata hai, if this matches, you know, so this deal will occur automatically. And who will take care ki this person gets the share and this person gets the money? This clearing house. अगर वो NSE पे ट्रेड हुआ है तो NSE विल टेक केयर, और BSE पे हुआ है ट्रेड तो BSE विल टेक केयर, राइट? एंड ऑटोमेटिकली दिस विल हैपन, एंड हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस, दैट इज अ क्लियरिंग हाउस. सो दिस इज अ स्क्रीन दैट यू गेट्स. यू कैन ट्रेड आइदर बाय योरसेल्फ और अ ब्रोकर कैन ट्रेड ऑन योर बिहाफ. सो दीज आर द नेम ऑफ द ब्रोकर, लाइक वन नेम इज जीरोधा, एंजल इन्वेस्टर, बहुत सारे हैं. So there are many companies who act as a broker and who helps you to trade into the shares, right? I hope, let's move to the mutual funds. Before I move to the mutual funds, any question, any query? Why I'm asking you again and again is so that, you know, koi doubt hai, kuch bhi hai, I can take up that as well. Any doubt or anything? No. I think we can proceed ahead, right? So let's proceed ahead. Good evening, ma'am. Hanji. Ma'am, just have a small query regarding bid rate and ask rate. Ek hota hai, actually kya hota hai ki, you know, bid rate is the buy rate and sell rate. Jaise main aapko ek cheez batati hu. Let's say you have a currency, right? Let's say $100. ये मैं आपको दूसरे तरह से एग्जाम्पल बता रही हूं. एंड यू वॉन्ट टू सेल इट, यू गो टू अ बैंक. तो बैंक, एक होता है बिड रेट, दैट इज बाय रेट. एक होता है बिड रेट एंड आस्क रेट, राइट, सेल रेट. तो जो बिड रेट होता है, बाय रेट होता है, जो बैंक आपसे बाय करेगा जिस रेट पे, वो लेट्स से 80 रुपीस पर डॉलर. और आस्क रेट होगा जब बैंक आपको सेल करेगा, तो लेट्स से इट इज 81 रुपीस पर डॉलर. व्हाट आई एम टेलिंग यू इज, लेट्स से आपके पास यू हैव $100 विद यू एंड यू वांट टू सेल इट, राइट? तो बैंक इसको बाय करेगा, बैंक इस रेट पे बाय करेगा, आपको 8000 रुपए देगा इस $100 के. लेकिन अगर आप बैंक से $100 खरीदने जाओगे तो बैंक आपको ये रेट चार्ज करेगा. और ये जो डिफरेंस होता है 1 रुपीज, दिस इज द प्रॉफिट दैट बैंक अर्न्स. अदरवाइज बैंक को क्या फायदा है? व्हाई बैंक विल बी गिविंग यू दिस मच, व्हाई बैंक इज एक्सचेंजिंग मनी, राइट? बैंक को ये फायदा होता है कि वो कम पे लेता है और ज्यादा पे सेल करता है. सो दैट इज द डिफरेंस बिटवीन द बिड रेट एंड आस्क रेट. Is okay, ma'am. Thank you. Yes, ma'am. Thank you. Okay. Any other question? Okay. So let's move to the next topic, and that is called as the mutual funds. Okay. Let me open one very good app for the mutual funds. मुझे ये app बहुत अच्छी लगती है क्योंकि Grow, GROWW. You can also open this. Ek minute, HDFC mutual funds.
Okay, so next topic is mutual funds. So let me tell you the difference between the shares and mutual fund. Let me tell you the basic of it. I think you should know this as well. Ki what is the basic difference between the shares and mutual funds? Everybody of us should know about it, right? So what is that? Let's say you have 1 lakh rupees, right? So let's say you have invested out of 1 lakh 50,000 rupees in shares and 50,000 in mutual funds. So what is the difference? Do you know the difference between the two? What is the basic difference between the two? Do you people know about this? Okay, so let me tell you what is the basic difference between the two. And you know, ek cheez ka hamesha hame dhyan rakhna hai. Jo mutual funds hain, they are subject to market risk. Mutual funds bahut zyada risky hote hain jab hum isko invest karte hain. Shares bhi bahut risky hote hain. But what exactly is the difference? Let me tell you this thing. What is the basic difference between that? Let's say you have Reliance share, right? There is an investor A. It is having the Reliance share. Next, there is an investor B that is having the Reliance ka koi mutual fund scheme. So mutual fund mein kya hota hai? Let me show you from here first. Okay. Look at this. Can you see to this? Maine kya kiya hai? What I have done is I have opened a Grow app. Mujhe ye bahut achhi lagti hai Grow app. Grow mein aise likha hota hai Grow app. Aur Grow website. What is this? इसके ऊपर जितने भी म्यूचुअल फंड कंपनीज है बहुत अच्छे से लिस्टेड है. जस्ट लुक एट दिस. ये है HDFC के म्यूचुअल फंड्स की जो स्कीम्स हैं. दिस इज अ कंपनी. HDFC बैंकिंग हमने हमेशा सुना है, बट क्या हमने HDFC म्यूचुअल फंड्स के बारे में सुना है? दिस इज अनदर कंपनी. इसने इतनी सारी स्कीम्स निकाली हुई है. जस्ट लुक एट दिस. HDFC रिटायरमेंट सेविंग फंड, HDFC बैलेंस्ड एडवांटेज फंड, डायनेमिक PE रेशियो और ये सारा. कैन यू सी टू दिस? देयर आर नंबर ऑफ स्कीम्स दैट ओनली HDFC बैंक हैज फॉर द म्यूचुअल फंड्स. दीज आर द स्कीम्स, राइट? तो ये क्या बता रहा है? लुक एट दिस. If you invest into this HDFC mid cap opportunities fund, तो इसका क्या मतलब है? ये वाली जो स्कीम है HDFC की, इस स्कीम ने पैसा कहां पे इन्वेस्ट किया? ओनली इक्विटी मार्केट में. रिस्क बहुत हाई है, लेकिन आपको रिटर्न्स कितने मिल सकते हैं? दैट इज 45.7% 1 year में. और फंड का साइज कितना? 52,138 crores. Let me repeat this again. This is if you open up this Grow app. Mutual funds ke liye mujhe bahut achhi lagti hai website, that is called as GROWW. Do bar www hai. Grow website, right? Iske upar you can see all the schemes of the companies of the mutual fund. Now this is HDFC mutual funds in India. उसने जो जो schemes को float किया हुआ वो सारी आप यहाँ देख सकते हो. उसकी सारी details आप यहाँ देख सकते हो, right? और आप not only the HDFC, you can see from here a lot of companies on your left side यहाँ पर. This is Axis mutual fund, Aditya Birla, Baroda. Axis पे अगर आप click करोगे तो it will take you to the स्कीम्स जो भी एक्सेस म्यूचुअल फंड्स ने निकाली हुई है. लुक एट दिस. कैन यू सी? इतनी सारी स्कीम एक्सेस
एक्सिस म्यूचुअल फंड कंपनी की निकली हुई है, आप यहाँ पर भी इन्वेस्ट कर सकते हो और आप इनके रिटर्न्स देख सकते हो। रेटिंग भी 5% है और फंड साइज कितना है, फंड साइज मीन्स एक म्यूचुअल फंड में इतना अमाउंट ऑफ मनी हो सकता है। ये एक्सिस स्मॉल कैप फंड नाम है, म्यूचुअल फंड स्कीम का नाम है, उसका जो साइज है लॉट साइज फंड साइज है वो कितना है, 17,916 करोड़, रेटिंग है 5, एक साल में आपको रिटर्न्स कितने मिलते हैं 35.7%। रिस्क बहुत हाई है क्योंकि ये वाला जो फंड है, म्यूचुअल फंड स्कीम है, इसका सारा पैसा कहाँ लगा हुआ, इक्विटी शेयर्स में। हम अगर इसके ऊपर क्लिक करते हैं एक्सिस स्मॉल कैप फंड, मैं आपको यहां दिखाती हूं, लुक एट दिस, दिस इज द एनुअल ग्रोथ, 3 ईयर एनुअलाइज्ड ग्रोथ है इसकी। अगर आप 3 साल के लिए इसमें पैसा रखते हो सो यू विल गेट अ रिटर्न्स ऑफ 31.40। लुक एट दिस, दे हैव गिवन ऑल द स्टैटिस्टिक ऑफ दिस एंड इट विल ऑल्सो शो। और आपको कितना अमाउंट पर मंथ जमा करना है इसके लिए, 5,000 रुपीज पर मंथ। मैं अभी आपको और डिटेल्स बताती हूँ। और लुक एट दिस, वेयर ऑल दे हैव इन्वेस्टेड देयर मनी, दे हैव इन्वेस्टेड दिस जो एक्सिस की म्यूचुअल फंड स्कीम की एक पर्टिकुलर स्कीम की जो हम बात कर रहे हैं, उसने अपना पैसा कहाँ कहाँ पर इन्वेस्ट किया है। सो दिस इज वॉट यू ऑल कैन सी फ्रॉम हेयर, सो इट बिकम्स ईजी फॉर यू टू सी where all these companies are investing their funds into. ये समझ आया है? Are you people able to understand? Ma'am, the returns are historical, na? It's not of your projected returns. Yes, they are historical. True, true. They are historical. They are actual. Anji Neha, you want to ask something? Neha, you want to ask something? No. Okay. So, they are not projected. They are actual returns. The company that has been delivering to people. Right? So, these are the... I hope this is clear to all. Ye sabko samajh mein aaya? Please raise your hands if you are able to understand. Okay. So let me tell you now, actually what happens is, let's say I'm a person, he has invested into the excess mutual fund scheme, right? So now this is the name of the scheme, right? So there is a fund manager here for this particular scheme. Let me take the name as well. Let me take the name, actual name from here. So how does this work as well? Let me tell you this. How does the mutual fund schemes work? Actually, mein jo work karte hain, kaise hota hai? So let me tell you that. Okay, so let's say there is a person A, he has invested into this scheme of the Excess Mutual Fund. So for this particular scheme, there is a fund manager. Fund manager, kya karta hai? Look at this. So, humne isme invest kiya. So, ye sara ka sara money has to be taken care by one person, one company. In fact, this is a company. ये जो fund manager होता है, जब इसके पास crores rupees आ जाते हैं, right? So what does this fund manager do is, he invest this money into, यहाँ पर किसमें किया इसने, equity market. Let me repeat this again. Let's say this is a scheme of a एक्सिस म्यूचुअल फंड की ये स्कीम है एक पर्टिकुलर, इसमें लेट्स से ए ने इन्वेस्ट किया है,
तो ये वाली जो स्कीम का सारा पैसा है, सो द फंड मैनेजर विल टेक केयर ऑफ इट, ही विल इन्वेस्ट दिस मनी इन टू द मार्केट, वॉट एवर रिटर्न दिस फंड मैनेजर विल गेट, राइट, फंड मैनेजर विल गेट, ही विल गिव इट बैक टू ए एंड अदर्स, अदर इन्वेस्टर्स. ये समझ आई ये बात? लेट मी रिपीट दिस अगेन. वॉट आई एम ट्राइंग टू टेल यू इज, आई एम टॉकिंग अबाउट, लेट मी रिपीट दिस अगेन, हाउ डज दिस म्यूचुअल फंड कंपनीज वर्क, म्यूचुअल फंड कंपनीज. सो वॉट दे डू इज, देर इज एन इन्वेस्टर ए, ही हैज इन्वेस्टेड इन टू दिस स्कीम ऑफ द म्यूचुअल फंड, राइट. सो वेन द मनी हैज बीन कलेक्टेड ऑफ फॉर दिस स्कीम, देर इज अ फंड मैनेजर. फंड मैनेजर क्या है? ही विल टेक केयर ऑफ दिस मनी, ही विल टेक केयर ऑफ दिस मनी ऑफ द इन्वेस्टर्स, एंड ही विल इन्वेस्ट दिस मनी इन टू द इक्विटी मार्केट. क्योंकि आप यहां से देख सकते हो कि ये वाला जो है वो किसमें इन्वेस्ट करा, ओनली इक्विटी मार्केट. अगर जहां पर डेट है, अगर आपने इसमें इन्वेस्ट किया है, तो जो फंड मैनेजर है इसका सारा पैसा कहां पे इन्वेस्ट करेगा? डेट कंपनीज में. ऐसी कंपनी डिबेंचर्स में, डेट में, ऐसी जगह पे इन्वेस्ट करेगा, राइट. तो आप देख सकते हो, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट भी कम है. अगर आप डेट में इन्वेस्ट करते हो तो कम है रेट ऑफ इंटरेस्ट, लेकिन अगर आप इक्विटी में इन्वेस्ट करते हो तो रेट ऑफ इंटरेस्ट भी ज्यादा, मतलब जो आपको रिटर्न्स मिलेंगे वो भी ज्यादा है. यहाँ पर रिटर्न्स जो आपको मिलेंगे वो कम है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे वेरी हाई होता है. और जब आप डेट में करते हो, जब इस फंड की सारा मनी कहाँ पे जाएगा? डेट में. तो आपको रिस्क भी लो है, तो आपको रिटर्न्स भी कम मिलेंगे, राइट. तो और ये कैसे वर्क करता है? इस पूरे फंड को कौन देखता है? देयर इज अ पर्सन कॉल्ड एज अ फंड मैनेजर. ये कंपनी होती है प्रॉपर, हु टेक्स केयर ऑफ द फंड्स ऑफ दीस पीपल, एंड दे इन्वेस्ट इनटू द इक्विटी, डेट और वेयर एवर दे थिंक इज एप्रोप्रिएट. एंड जो भी रिटर्न मिलते हैं दे गिव बैक टू ए एंड अदर इन्वेस्टर्स. सो यू नो नाउ वट इज द डिफरेंस बिटवीन अ म्यूचुअल फंड. अगर आप इक्विटी शेयर्स में इन्वेस्ट कर रहे हो, इक्विटी शेयर्स में इन्वेस्ट कर रहे हो, सो लेट्स से देयर इज अ इन्वेस्टर, ही इज इन्वेस्टिंग डायरेक्टली इन द मार्केट, राइट. ही इज इन्वेस्टिंग डायरेक्टली इन टू द मार्केट, और वो अपने हिसाब से जो भी रिटर्न्स मिल रहे हैं उसको वो डायरेक्टली इन्वेस्ट कर रहा है, और उसको फायदा और नुकसान खुद हो रहा है. लेकिन म्यूचुअल फंड्स के अंदर क्या होता है? समवन एल्स इज इन्वेस्टिंग ऑन योर बिहाफ, एंड वट एवर द रिटर्न्स दे विल गेट, एंड दे विल गिव इट बैक टू यू आफ्टर चार्जिंग देयर ब्रोकरेज एंड वट एवर मनी दे वॉन्ट टू कीप. सो दिस इज द मेजर डिफरेंस बिटवीन द equity shares and mutual funds. This is how the mutual fund companies they operate, and this is a very very good app that is called as GROWW. तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपको कौन सी स्कीम में इन्वेस्ट करना है म्यूचुअल फंड्स की. बहुत सारी कंपनीज है, यू कैन सी फ्रॉम हेयर, SBI म्यूचुअल फंड, सुंदरम म्यूचुअल फंड, श्रीराम, टाटा, एवरीथिंग, यू नो, एंड ऑल द स्कीम्स ऑफ द म्यूचुअल फंड्स दे आर here at one place, and you can take advantage of the scheme of this app. I think they also provide you the way to do the trading, right? Login and register. I hope this is clear, the difference between the share and the mutual funds. I hope it is clear. Any question till now? Ma'am, I wanted to understand the meaning of annualized return. Like it was written 31% annualized return. Yearly, आपको total return एक साल में आपको इतना मिलेगा. And if it is written 31% annualized return, 3-year return, what does that mean? Three years मतलब 3 साल में, अगर आप 3 साल के लिए रखते हो तो आपको 3 years के लिए, 3 years के मतलब 3 years में आपको इतना return मिलता है total 3 years में. Okay. जैसे long term में 31. No. 3 years में. Okay. Anything else? The difference between the mutual fund and shares is clear, I hope. Difference between the IPO and the how the shares are traded in the stock market, I hope it is clear, right? So, any other query? Anyways, so let's move ahead onto this.
I'm audible. Yes. Can you elaborate a little, throw light on small, mid and large type of mutual funds? What type of mutual funds? Small, small cap, large cap and mid cap. सर ये स्मॉल कैप और लार्ज कैप होता है कि ये तो नाम है ये दीज आर द नेम ऑफ द स्कीम्स राइट दीज आर द नेम ऑफ स्कीम्स स्मॉल कैप ये जो शेयर्स कंपनीज होती है ना वो होती है सो दे विल बी इन्वेस्टिंग ओनली इन द स्मॉल कैपिटल हां राइट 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 यस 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 एंड स्मॉल कैप का वो जो फर्क होता है अमाउंट का फर्क होता है एक्चुअली राइट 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 यस मैम हां स्मॉल कैप मिड कैप और लार्ज कैप यस So let's move to the next topic, and that is called as the bonds, right? So, anybody who can tell me what is bonds now? कोई बता सकता है मुझे? Yeah, it is the loan given to the company or organization by the either retail investor or by the financial institution. Okay. Ma'am, it is a kind of financial security which can be issued by either by government or by any company wherein the investor has to keep his money and he is into a set period of time. He has to kept his money invested and after the maturity of that period, he gets the amount back. Very right. Very right. So there is surety of this money and you'll be getting a definite income on the bonds. Yes, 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 yes. Very true, very true. Yes. Bond is yes, ma'am. Sorry. Nahi, aap boliye, boliye. एंड मैम बॉन्ड में एक्चुअली ऐसा होता है कि जो रेट ऑफ इंटरेस्टेड वो फिक्स्ड होता है उसका और फिक्स्ड ऑफ फ्लोटिंग कुछ भी हो सकता है इट कैन बी फिक्स्ड ऑफ फ्लोटिंग ओके बट एनीवेज इट इज मतलब मोर और लेस फिक्स्ड मतलब वो आप ठीक कह रहे हैं यस मैम व्हाट आई नो इज इट इज फिक्स्ड एंड जो बॉन्ड उसके बाद में उसके ऊपर पैसा कमाता है दैट इज द रिटर्न और अर्निंग ऑफ द इन्वेस्टर हाँ इन्वेस्टर की अगर यस यस वेरी वेरी ट्रू वेरी राइट यस ओके सो बॉन्ड्स आर द डेट आई टोल्ड यू देर आर टू वेज ऑफ गेटिंग द फंड्स वन इज इक्विटी एंड अनदर इज डेट राइट सो दिस इज अ डेट डेट व्हाट इज एग्जैक्टली द डेट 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 के एग्जाम्पल लेते हैं लेट्स से दिस कंपनी रिलायंस कंपनी They needed funds. Let's say they approach bank. This is one way of getting the debt, right? So let's say they approach bank and they ask for 1 crore rupees at the rate of 10%. So this company Reliance will get 1 crore for let's say 10 years, right? So this company gets 1 crore for 10 years but what they have to do is they have to pay rate of interest 10% rate of interest every year and in the last year and at the last year they have to return the amount as well right so this is called as a debt right and equity let me tell you again equity is owner's capital right so ye wali jo when a company issues the equity shares they do not have to pay back to the equity shareholders. This money is not to be redeemed. This money is not to be given back to the people who has given the money to the company. मतलब ये वापस नहीं होता पैसा जब कंपनी इक्विटी शेयर्स के थ्रू पैसा उठाती है सो दिस मनी इज नॉट पेड बैक राइट ये आपस में ये लोग आपस में इसको यहां से ए विल सेल और बी विल बाय So this happens here. So this is what the things happen. Buying and selling happens, but this is not paid back during the entire tenure of that company, right? But the debt amount is to be repaid back. So that is the major difference between the equity and debt. So if we talk about the bonds, they are again the debt taken by the companies. They are the debt taken by the companies and by the government, central government, state governments,
municipalities and all that. So when we talk about the bonds, so bonds are a debt, right? For a particular period of time, they are a debt taken by the companies, matlab government, state government, municipalities. Let's say the government, you know, we all know the concept of deficit financing, right? Deficit financing is, I'm taking an example of the government expenses. When, let's say, government needs fund, so uske expenditures are more than income. So that is called as deficit financing. They need finance, right? So what they do is they can issue bonds to get money from public. Financial institutions, koi bhi apply kar sakta hai, right? From companies se bhi le sakte hai, right? So bonds kya hai? Bonds are a debt. Let me repeat this again. Bonds, a type ka debt hai. That is taken by the companies, government, central government, state government, municipalities, right? For some period of time. And that is to be paid back to the original people. Kin kin ko, jin jin se unhone liya after some period of time with rate of interest. Wo fixed bhi ho sakta hai, flexible rate of interest bhi ho sakta hai, right? So this is the concept of the bonds. So let me take you to a website. Yahan par main aapko 1 minute. Ye bhi mujhe bahut achhi website lagi. I'll take you to this website and you can see from here. इसके अंदर आपको ना बहुत सारे टाइप्स ऑफ बॉन्ड्स मिलेंगे दैट यू कैन बाय एंड सेल इन इंडिया, राइट? ओके, लुक एट दिस. सो दीज आर द टाइप्स ऑफ द बॉन्ड्स, क्लासिफिकेशन ऑफ बॉन्ड्स. दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ बॉन्ड्स. गवर्नमेंट बॉन्ड्स आप इसके ऊपर अगर क्लिक करेंगे, सो लेट्स से इट विल टेक यू टू द डिफरेंट टाइप ऑफ गवर्नमेंट बॉन्ड्स दैट हैज बीन इश्यूड इन इंडिया. यू कैन सी फ्रॉम हियर, दिस इज द साइट दैट इज कॉल्ड एज बॉन्ड इंडिया, एंड यू कैन ऑल्सो मेक एन इन्वेस्टमेंट इनटू दीज बॉन्ड्स इफ यू वॉन्ट टू विद द हेल्प ऑफ दिस ऐप ओनली, दैट इज बॉन्ड्स इंडिया, राइट? तो ये अभी यहाँ पर आप कर सकते हैं इसमें इन्वेस्ट. तो invest now, right? You can open up an account here and you can log in here, you can register here and you can invest into this. So these are the government bonds that has been issued. So you can see the different amount of the bonds. So let me go back. Let me open this. Okay, so these are the different kinds of the bonds that you can invest into, right? So zero coupon bonds. ये इसका मतलब होता है इसमें they do not pay the interest. Let's say they are of 100 rupees, zero coupon bonds. इसमें होता है ये कि this is a zero coupon bond, right? इसमें क्या होता है, they are invested, let's say the value of one bond is ₹100, so they will be issued at, let's say, 90. The investor will pay ₹90 for one bond, and at the time of maturity he will get ₹100. So this is another type of bond. So these are the different types of the bonds. And if you click onto all these, you will see the types of the bonds that has been issued in India. So you can see from here. So these are the different bonds that has been issued here. Right. So you can click onto this. So you can click onto this and you can see
the total number of bonds that is there in India, right? And you can invest also with the help of this. Okay, so, you know, why do we invest in bonds? What is the difference between share and bond now? That also we should understand, right? So what is the difference between share and bonds? Shares may, you can suffer losses. Bonds may, your interest, you get the interest normally, and you get a, you are sure that you will get a rate of interest. But in shares, the income is not decided. The returns is not decided, right? You can be in losses as well. But in bonds, it is very much sure that you will get the interest as well as your principal amount. So that is the major difference between the two things. Like this is ownership capital. Or jab aap secondary market pe shares ko trade karte ho, to it is more likely aap losses mein bhi ja sakte ho. Lekin yahan par aapko returns bhi bahut zyada milne ki umeed hai. Matlab high risk, high returns. Jab aap share ki baat karte ho, to high risk and high returns. लेकिन जब आप बॉन्ड्स की बात करते हो तो यहां पर आपको रिटर्न्स मिलते हैं बट लेस रिटर्न्स मतलब इंटरेस्ट इनकम होती है तो रिटर्न्स बट लेस अमाउंट राइट तो ये इस तरह से डील होता है ये इसमें ये मेजर डिफरेंस है और इसके क्या फायदे हैं इफ यू आर इन्वेस्टिंग इनटू बॉन्ड्स आपको एक रेगुलर इनकम मिलती है राइट और ये डाइवर्सिफिकेशन में हेल्प करता है लिक्विडिटी भी होती है इसमें आप इसको बाय सेल कर सकते हो कभी भी लो रिस्क होता है टैक्स बेनिफिट कुछ बॉन्ड्स ऐसे होते हैं जिसमें आपको टैक्स बेनिफिट होता है राइट और क्रेडिट रेटिंग होती है बेसिकली आर यू पीपल अवेयर ऑफ क्रेडिट रेटिंग कॉन्सेप्ट क्रेडिट रेटिंग का कॉन्सेप्ट पता है हम सभी को Ma'am, if you can brief a little, so it will be great. Okay. तो credit rating तो क्या shares की भी होती है. Credit rating क्या होती है? Rating देती है जो companies को. जैसे I don't know if you are a teacher. जैसे अगर हमारा I am a faculty member, तो हमारे NAC accreditation होता है, जो कि rating देता है colleges को, right? कि उसका A grade है. A प्लस में लाए करता है वो राइट इसी तरह से क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज होती हैं लाइक इंडिया के अंदर है क्रिसिल केयर और बहुत सारी हैं जो कि रेटिंग्स देती हैं इन कंपनीज को लेट्स से रिलायंस हो गया आपका टाटा हो गया कि इसकी अगर आप इस कंपनी में अपना पैसा लगा रहे हो टाटा में तो उसकी क्रेडिट रेटिंग लेट्स से ट्रिपल ए है या ए प्लस है सॉरी रेटिंग्स देती हैं क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज होती है ये राइट तो क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज होती है तो ये बताती हैं कि विच वेयर यू शुड इन्वेस्ट विच कंपनी इज अ बेटर डील टू इन्वेस्ट अगर उसकी क्रेडिट रेटिंग अच्छी होगी तो माना ये जाता है कि जिसकी क्रेडिट रेटिंग अच्छी होगी उसमें आप इन्वेस्ट करोगे तो पैसा डूबने के कम चांसेस होते हैं सो दिस इज वॉट द क्रेडिट रेटिंग इज अबाउट द इसी तरह से बॉन्ड्स को भी वो क्रेडिट रेटिंग देते हैं कंपनीज को भी क्रेडिट रेटिंग देते हैं सो दिस इज अबाउट द क्रेडिट रेटिंग आई होप इट इज क्लियर टिल हियर सबको यहां तक क्लियर है ओके एनी क्वेश्चन एनी क्वेरी कैन वी टेक अ ब्रेक ऑफ 5 to 7 minutes इन बिटवीन बिकॉज एक घंटा हो गया सो आई थिंक आई नीडेड अ ब्रेक फॉर 5 minutes यस मैम राइट Health break. जी सर थैंक यू सो विल मीट आफ्टर 8:05 राइट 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 वाओ नाइस मैम बिफोर वी स्टार्ट कैन आई आस्क अ डाउट यस मैम ma'am, actually, you were telling about the types of bonds. I have a doubt in what is the working of convertible bonds. Can you please explain, ma'am? Convertible bonds is the one that gets converted into the equity shares after some period of time. Okay, ma'am. Yes. And in that case, what is the
cause with rate of interest, because bonds has got one fixed rate of interest. तो उसका ना terms फिर उसी हिसाब से they change ना accordingly. जो भी कंपनी ये करती है उस टाइम दे विल टेल यू व्हाट विल बी द थिंग्स अबाउट दैट, क्योंकि ऑब्वियसली जब भी आपका चेंज हो रहा है, कन्वर्ट हो रहा है, तो वो उसकी फिर टर्म्स एंड कंडीशंस दैट बिकम्स डिफरेंट बिकॉज देयर इज नो फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट आफ्टर दैट. यस, तो मैम क्या जैसे सपोज मैंने जब बॉन्ड लिया तो 10 years के लिए मैंने बॉन्ड लिया एंड आफ्टर 5 years आई फील एज इफ मुझे अब इसको कन्वर्ट करना है इक्विटी में. नहीं, वो ऑलरेडी मेंशन होता है कि अगर कंपनी आपको अलाउ करेगी तभी आप कर सकते हो, ऐसे नहीं कर सकते हो. वो कन्वर्टेबल बॉन्ड्स ही नाम ही होता है, वो उनकी पूरी टर्म्स एंड कंडीशंस होती है, उसी के अकॉर्डिंग वो चलते हैं. अच्छा मैम, तो मैम क्योंकि कन्वर्ट हो जाने के बाद में वो तो फिर इक्विटी इंस्ट्रूमेंट जैसा बिहेव करेगा ना. बिल्कुल, वैसे ही वो फिर उन्हें इट कैन बी सोल्ड एट एनी टाइम आफ्टर दैट. हां, यस, ओके मैम, ओके, क्लियर मैम. स्टॉक मार्केट में यस उनकी अपनी टर्म्स एंड कंडीशन होती है. जो भी आपका रहेगा ना, जिस कंपनी का भी बॉन्ड रहेगा वो, तो वो उनकी अपनी टर्म्स एंड कंडीशन होती है, उसके हिसाब से यू हैव टू सी वेदर यू वांट टू कन्वर्ट इट और यू डू नॉट वांट टू कन्वर्ट इट. मतलब आप फिर ऐसा बॉन्ड ही मत लो ना. आई होप द डिफरेंस बिफोर प्रोसीडिंग अहेड लेट मी गिव यू अ थोड़ा सा एक बार रिकैप कर लें हल्का सा. A little difference, equity shares, this is ownership capital, right? This money is not to be paid back by the company, right? Equity shares, debt, the money is to be repaid back, right? Mutual funds mein you invest into the scheme of mutual fund company. There is a fund manager. This fund manager manages the fund and the returns are given back to investors. This is how it works, this mutual funds. So this is the major difference between the three important aspect, that is your equity shares, debt and mutual funds, right? And bonds are a type of debt issued. I hope this is clear. Now when we talk about, let's talk about those things, that is the green bonds, social bonds, blue bonds. Okay, now they are bonds, they are the categories of the bond. Ye sare aur even masala bonds, they are the categories of the bond. So this means all of them are a debt issued by the company, right? They all are the debt that is issued by the company. But agar hum sirf ye wale iski baat kare, if it ye na naya concept chala hai India mein aur world over mein, ye wala ek term hoti hai, isse pehle agar main aapko batana chahungi, sustainable finance hota hai. When you are getting the finances, when a company is getting finances that will be invested for social purpose or for protecting the environment. Now what I'm telling you is आजकल ये कॉन्सेप्ट चला है, आप सभी को पता होगा, बिकॉज द पॉल्यूशन हैज रीच्ड इट्स हाइट्स इन द वर्ल्ड
It's not in India. So, you know, all the companies, they are trying to minimize it. So, a concept chala that is called as a sustainable finance. Sustainable finance hota hai, when the company is getting the funds, like aapne yahan par bhi dekha abhi, what I have talked about is, agar hum bonds ki baat karte hain, to the company is issuing the bonds and getting money, right? So, वो किसी भी पर्पस के लिए यूज हो सकता है. जब पैसा आप जब आप बॉन्ड्स इश्यू कर रहे हो तो किसी भी पर्पस के लिए यूज हो सकते हैं. लेकिन जब आप सस्टेनेबल फाइनेंस की बात कर रहे हो तो जब कंपनी इज गेटिंग फाइनेंस फ्रॉम द पब्लिक, वो यूज कहां पर होगा? सोशल पर्पस के लिए होगा और फॉर प्रोटेक्टिंग द एनवायरमेंट के लिए होगा. उस टर्म को आप कहते हो सस्टेनेबल फाइनेंस. सस्टेनेबल फाइनेंस में आपका कॉन्सेप्ट आता है ग्रीन बॉन्ड्स का, सोशल बॉन्ड्स का और ब्लू बॉन्ड्स का. लेट मी रिपीट दिस अगेन. नाउअडेज देयर इज अ कॉन्सेप्ट दैट इज कॉल्ड एज अ सस्टेनेबल फाइनेंस. ये बहुत ज्यादा इन है आज की डेट में. तो जब कंपनी फाइनेंसेस रेज करती है इन द फॉर्म ऑफ अ डेट, डेट है ना ये सारा, दिस इज ऑल डेट, राइट? तो इसमें और इस बॉन्ड्स में क्या फर्क है? इस बॉन्ड में जो पैसा है वो कहाँ यूज हो रहा है? एनीवेयर. इट इज नॉट डिफाइंड. मतलब वो कंपनी कुछ भी यूज कर सकती है. लेकिन जब वो सस्टेनेबल फाइनेंस वर्ड यूज कर रही है तो वो ऐसी जगह पे पैसा यूज होगा जो कि या तो सोशल पर्पस के लिए या फॉर प्रोटेक्टिंग द एनवायरमेंट. तो जब हम, लेट मी टेक यू एन एग्जांपल, ग्रीन बॉन्ड्स की बात कर रहे हैं. लेट मी टेक यू टू वन ऑफ द वेबसाइट्स फॉर द ग्रीन बॉन्ड्स. Let me take you here. Look at this. Let me take you to this example. ये वाला example. ये example है. ये है. Each one of you, please look at this. This is a solar power plant in Madhya Pradesh. Can you see? ये पूरा का पूरा, ये जो सारा ये covered दिखाई दे, ये blue color का जितना भी area सारा है, ये देख रहे हो आप सारा? ये solar plates लगी हुई है सारी. ये एक project है, बहुत बड़ा project है. It's not a small project, right? तो ये मध्य प्रदेश में लगा था. इसको बोलते हैं रेवा अल्ट्रा मेगा सोलर पावर प्लांट इन हैदराबाद और सॉरी मध्य प्रदेश, राइट? इसके अंदर इसके अंदर एक मिनट, किस किस ने इन्वेस्ट किया था? ये रहा. दिस द रेवा मध्य प्रदेश, वन ऑफ द वर्ल्ड लार्जेस्ट सोलर पावर प्लांट फॉर इंस्टेंट कंबाइन्स अ वर्ल्ड बैंक लोन फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर, IFC फंडिंग, इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन फंडिंग टू मोबिलाइज लोकल करेंसी इन्वेस्टमेंट and advisory services to establish public private partnership and attract private capital. तो ये वाला जो project था, right? तो इसमें funding हुई, bonds issue किए गए, green bonds issue किए गए. इस project को complete करने के लिए green bonds से पैसा लिया गया. ये जो जितनी भी funding आई है इस project को पूरा करने के लिए, वो किसने दी? एक तो world bank ने, और ये इंडिया में public private partnership, तो लोगों से, इवन फ्रॉम द रिटेल इन्वेस्टर्स, द मनी इज बीइंग टेकन फ्रॉम द बॉन्ड्स, ग्रीन बॉन्ड्स. और जो पैसा इकट्ठा हुआ वो किससे हुआ? ग्रीन बॉन्ड्स. तो ग्रीन बॉन्ड्स, व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू इज, ऐसे बॉन्ड्स हुज प्रोसीड्स आर यूज्ड फॉर प्रोटेक्टिंग द एनवायरमेंट. तो ग्रीन बॉन्ड्स क्या, कौन से बॉन्ड्स होते हैं? जिन जो बॉन्ड्स हैं ऐसे, डेट हो गया फ्रॉम द पीपल, और उसका जो यूसेज है, उस पैसे का जो यूसेज है, वो कहाँ करा जा रहा है? प्रोटेक्टिंग द एनवायरमेंट. सो दिस इज वन ऑफ द एग्जांपल ऑफ इट. जो रेवा अल्ट्रा मेगा सोलर पावर प्रोजेक्ट था मध्य प्रदेश में, वो ग्रीन बॉन्ड से जब पैसा इकट्ठा गया तो ये बनाया गया. तो ग्रीन बॉन्ड्स क्या होते हैं आपके बेसिकली, राइट? ऐसी जगह से
जब पैसा इकट्ठा किया गया उसका जो प्रोसीड्स है वो ऐसी जगह पे लगे जो प्रोटेक्ट कर रहा है एनवायरमेंट को. सिमिलरली फॉर सोशल बॉन्ड्स, फॉर जो बॉन्ड्स हैं जब इशू किए जाते हैं फॉर प्रोटेक्टिंग द ह्यूमन लाइफ, मतलब सोशल कॉज के लिए. बेसिकली जब आप पैसा इकट्ठा कर रहे हो थ्रू सोशल बॉन्ड्स और वो प्रोसीड्स किसके लिए यूज किए जा रहे हैं, फॉर सोशल कॉज, एनी सोशल कॉज, दैट इज कॉल्ड एज अ सोशल बॉन्ड्स. दीज आर द न्यू कॉन्सेप्ट्स दैट हैव कम अप. दिस इज ऑल्सो ग्रीन बॉन्ड्स, ये भी दिस इज अ न्यू कॉन्सेप्ट. एनदर न्यू कॉन्सेप्ट इज द ब्लू बॉन्ड्स. ब्लू बॉन्ड्स होते हैं फॉर प्रोटेक्टिंग द सी, ओशन लाइफ. ये नए तरह के बॉन्ड्स हैं और ये इसको एक नाम दिया गया, दैट इज कॉल्ड एज अ सस्टेनेबल फाइनेंस. है ये बॉन्ड्स ही के टाइप, दे ऑल आर द टाइप ऑफ द बॉन्ड्स, बट द ओनली थिंग्स इज द डिफरेंस बिटवीन दिस बॉन्ड्स जो इशू किए जाते हैं, नॉर्मल जो बॉन्ड्स होते हैं उनका जो प्रोसीड्स है वो कहीं पर भी यूज हो सकता है, लेकिन जो सस्टेनेबल फाइनेंस की आप बात करते हो तो उसमें ग्रीन बॉन्ड्स, सोशल बॉन्ड्स और ब्लू बॉन्ड्स. तो ग्रीन बॉन्ड्स का जो प्रोसीड है to protect the environment, social bonds का for social cause जब money raise किया जाता है और उसको use कहाँ किया जाता है, उसको social cause के लिए. blue bonds protecting the ocean life. let me take you to one of the ocean life. अगर इसमें एक मिनट ध्यान, एक मिनट दो मुझे. मुझे देखना पड़ेगा इसमें है कि नहीं, एक मिनट था तो सही. सस्टेनेबल फाइनेंस, मैं आपको एक चीज दिखाना चाहती हूँ. वैसे तो ऑल ऑफ अस नोज दिस थिंग कि जो हमारे ओशन वगैरह हैं कितने पॉल्यूट हो गए हैं. मैं इसमें ना आपको एक दिखाती हूँ, एक मिनट. लेट मी शो यू टू दिस. ये नहीं है वेबसाइट, एक बार देख लेती मैं, अगर दिखेगा तो ठीक है, नहीं तो विल प्रोसीड अहेड. राइट, नहीं दिख नहीं रहा अभी. अदरवाइज यू कैन सी कि कितना ब्लू बॉन्ड्स में किस तरह से उनको हेल्प करते हैं, क्या है. नहीं दिखाई दे रहा अभी मेरे को. एनीवेज तो लेट्स प्रोसीड अहेड. आई होप दिस इज क्लियर टू ऑल ऑफ अस, ये हमें सबको समझ में आया है. एनी क्वेश्चंस एनी टिल नाउ? इस बॉन्ड्स के बारे में किसी ने कोई क्वेश्चन पूछना है? इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? एवरीबडी इज देयर और नॉट? ओके, इज इट क्लियर? सो लेट मी प्रोसीड अहेड, है ना. एनी क्वेश्चंस, एनी क्वेरीज? ओके, तो लेट्स मूव अहेड टू द नेक्स्ट थिंग एंड दैट इज कॉल्ड एज अच्छा मसाला बॉन्ड्स. ओके, लेट मी टेल यू दिस एज वेल ना, दिस इज ऑल्सो इंटरेस्टिंग. ये भी सब नए कॉन्सेप्ट होंगे मुझे लगता है आप सभी के लिए. राइट, मसाला बॉन्ड्स ना, व्हाट हैपन्स इज मसाला बॉन्ड्स इज, एक मिनट तो मुझे दिस. ओके, हाँ ये था मसाला बॉन्ड्स होते हैं. वैसे लेट मी टेल यू वन थिंग कि मसाला बॉन्ड्स में क्या होता है, जैसे इंडियन कंपनी है राइट, तो लेट्स से एचडीएफसी बैंक, एचडीएफसी कंपनी और रिलायंस कंपनी, कोई भी कंपनी, बड़ी कंपनी, तो दे हैव रेज्ड फंड्स इन इंडिया. नाउ दे वांट कि इंडिया के अंदर हो गए, उन्होंने काफी फंड्स रेज कर लिए हैं. नाउ दे वॉन्ट्स टू रेज द फंड्स फ्रॉम आउटसाइड इंडिया. तो नॉर्मली क्या होता था पहले, पहले क्या होता था कि लेट्स से अगर इसको यूएसए में जाके फंड्स को रेज करना है तो यूएस डॉलर्स की करेंसी में वो रेज कर पाते थे. अब क्या हो गया है, मसाला बॉन्ड्स में अगर एचडीएफसी बैंक को लेट्स से फंड्स रेज करने आउटसाइड इंडिया तो वो अपनी करेंसी रुपीस में भी बाहर से
पैसा रेज कर सकते हैं. इसका क्या मतलब है, लेट्स से 100 crores चाहिए इसको HDFC बैंक को, तो इट विल अलाउ द पीपल फ्रॉम आउटसाइड इंडिया NRIs को. NRIs दे कैन इन्वेस्ट इनटू द HDFC बैंक मसाला बॉन्ड्स. HDFC बैंक के मसाला बॉन्ड्स निकालें. जैसे आपको पता है ना, इक्विटी शेयर्स जो कंपनी है वो इक्विटी शेयर्स निकालती है, बॉन्ड्स निकालती है. इसी तरह से HDFC बैंक लेट से उसने मसाला बॉन्ड्स निकाले. मसाला बॉन्ड्स में वो क्या करेगी, इंडियन करेंसी में NRIs को कहेगी इन्वेस्ट करो. तो लेट से 100 crores के मसाला बॉन्ड्स निकाल दिए उसने, ठीक है. तो अब एक चीज प्लीज ध्यान में रखना कि जब कोई NRI, लेट से कोई पर्सन From USA, he is investing into the 100 crore rupees. मतलब one of this person है ये, ठीक है. उसने invest किया 100 crore rupees में, तो वो rupees में invest करेगा, वो यहाँ पर rupees में invest करेगा, dollars में नहीं करेगा. ये जो investment है masala bond outside India, this is the first of its kinds कि Indian company बाहर NRIs को बुला सकती है और बोल सकती है कि हमारे मसाला बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करें मनी, बट हमारी करेंसी में. दैट इज व्हाट इज अ मसाला बॉन्ड. अब यूएसए से कोई पर्सन, अगर कोई पर्सन यूरोप से है, यूरोप कॉन्टिनेंट से, ऑस्ट्रेलिया से है, ठीक है, तो उसका मन किया कि इंडिया में इस बॉन्ड्स में मसाला बॉन्ड्स HDFC बैंक के मसाला बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करें, ठीक है, तो उनको अपनी पहले उनको रुपीस में अपनी करेंसी को कन्वर्ट कराना पड़ेगा और फिर रुपीस में इन्वेस्ट करना पड़ेगा इस कंपनी के मसाला बॉन्ड्स में, राइट. एंड लेट मी गिव यू एन एग्जांपल कि कौन कौन सी कंपनीज हैं जिन्होंने ऑलरेडी इश्यू कर चुकी हैं. आप यहाँ पे देख सकते हैं, इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन इशूड रूपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड्स इन द इंटरनेशनल मार्केट रेजिंग फंड्स फॉर रेल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट. सो दिस इज वन कंपनी ऑफ इंडिया दैट हैज रेज्ड मनी विद द हेल्प ऑफ द मसाला बॉन्ड्स. सेकेंड अनदर कंपनी 2019 में केरला बिकम द फर्स्ट इंडियन स्टेट, ये स्टेट की बात कर रहा है, to issue masala bonds worth rupees 2150 crores on the London Stock Exchange. London Stock Exchange पे अपनी करेंसी में पैसा कलेक्ट किया with the help of the masala bond Kerala ने. So these are called as the masala bonds. I hope this is clear to us. ये सबको clear है? Please raise your hands if it is clear. These are the new concepts that have come into the scene, right? There must be some things that we do not know and there is something that we do know. But I think these are the new concepts. I hope it is clear to all of you, right? So let's proceed ahead to the last topic of our today. And that is called as a derivative market. Fine. Derivatives bhi kar le ek bar hum. यहाँ तक अभी हमें सबको कोई डाउट है, आपको किस कुछ पूछना है, आपको एनीबडी इज इंटरेस्टेड इन नोइंग समथिंग? नो मैम, इफ टाइम परमिट्स प्लीज एक्सप्लेन व्हाट इज आर्बिट्राज. इफ इट इज लाइक आर्बिट्रेज, तो मैं आपको अभी बता देती हूँ, इट्स अ कॉन्सेप्ट. नो आर्बिट्रेजिंग इज अ कॉन्सेप्ट. क्या होता है मैं आपको बता देती हूँ. जैसे लेट्स से रिलायंस का शेयर है, उसने अपने आपको ना NSE एंड BSE बोथ पे एनरोल किया हुआ है, ठीक है. तो क्या होता है कभी कभी, व्हाट हैपेंस इज लेट्स से रिलायंस का शेयर NSE पे चल रहा है, लेट्स से 110 पे चल रहा है फॉर पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम. लेट्स से ये बाय चांस क्या हो जाता है, कभी कभी ना इतना ये ज्यादा फर्क ले रही हूँ, ये मैं आपको सिर्फ एक एग्जांपल बता रही हूँ. आर्बिट्रेजिंग का मतलब होता है कि बहुत कम टाइम के लिए ना जो ब्रोकर्स बैठे होते हैं मार्केट में, क्योंकि NSE BSE दो अलग अलग स्टॉक एक्सचेंजेस है, तो रिलायंस ने अपने आप को दोनों पे लिस्ट कराया हुआ है, ठीक है. तो क्या होता है कभी कभी प्राइस डिफरेंस आ जाता है बहुत कम टाइम के लिए, तो जो ब्रोकर्स बहुत मार्केट के अंदर ही बैठे होते हैं, व्हाट दे एग्जैक्टली डू इज यहाँ पे बाइंग कर लेते हैं या सेल कर देते हैं और इनको प्रॉफिट हो जाता है, ये शॉर्ट प्रॉफिट होता है. दिस इज कॉल्ड एज एन आर्बिट्रेजिंग. दिस कॉन्सेप्ट इज कॉल्ड एज एन आर्बिट्रेजिंग.
Okay, ma'am. Thank you. Right. Okay, so let's move ahead with our last topic of today's session, and that is called as a derivative. Isko hum thoda sa dhyan se dekh lenge ek bar. Derivatives. इसके अंदर ना देयर जैसे जैसे आपने हमने शेयर्स की बात करी, शेयर्स को अगर हम बोलते हैं बहुत रिस्की है, तो मैं कहूंगी डेरिवेटिव्स तो बहुत ही ज्यादा रिस्की है, वेरी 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 रिस्की प्रोडक्ट्स, राइट? अगर आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करनी है ना, तो बहुत सोच समझ के करनी चाहिए और बहुत लाइक अच्छे से सोच समझ के ही करनी चाहिए. दिस इज व्हाट आई बिलीव इन. तो इसकी बहुत सिंपल प्रोडक्ट्स भी हैं डेरिवेटिव्स की. अगर आप बात करो तो उसके अंदर आता है आपका फ्यूचर्स, ऑप्शंस, स्वैप्स, फॉरवर्ड. और अगर हम कॉम्प्लेक्स डेरिवेटिव्स की बात करें तो उसके अंदर आता है ऑयल डेरिवेटिव्स, ऑयल डेरिवेटिव्स, वेदर डेरिवेटिव्स. ये कॉम्प्लेक्स डेरिवेटिव्स होते हैं, ये विल नॉट बी टॉकिंग अबाउट. वी विल बी टॉकिंग अबाउट मेनली अबाउट, इसके ऊपर ना बहुत मार्केट है. अगर आप बात करो जो सिंपल डेरिवेटिव्स हैं, मैं आपको दोबारा बता रही हूँ, शेयर मार्केट को अगर हम रिस्की कहते हैं तो डेरिवेटिव और भी ज्यादा रिस्की प्रोडक्ट्स हैं. उसमें भी दो पार्ट्स में डिविजन है, दैट इज कॉल्ड एज ए सिंपल डेरिवेटिव एंड कॉम्प्लेक्स. तो अगर आप सिंपल डेरिवेटिव्स की बात करो तो उसमें एग्जांपल्स है फ्यूचर्स, ऑप्शंस, स्वैप्स एंड फॉरवर्ड्स, एंड कॉम्प्लेक्स डेरिवेटिव ऑयल, वेदर, राइट? सो वी विल नॉट बी टॉकिंग अबाउट दिस पार्ट, वी विल ओनली बी टॉकिंग अबाउट दिस एंड टू पार्ट्स ओनली, फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस, बिकॉज द टाइम विल नॉट परमिट फॉर दैट. तो लेट्स टॉक अबाउट फर्स्ट डेरिवेटिव जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं. The value of the derivative products is derived from underlying asset. मैं आपको बताती हूँ इसका क्या मतलब होता है एक्चुअली. लेट्स से आप चने गोल्ड का डेरिवेटिव ले रहे हो, तो द वैल्यू ऑफ द गोल्ड, गोल्ड का डेरिवेटिव मतलब गोल्ड का फ्यूचर उठा रहे हो, राइट? तो इसका क्या मतलब होता है, इसका ये मतलब होता है इस फ्यूचर गोल्ड की, फ्यूचर की वैल्यू कैसे डिराइव्ड होगी, फ्रॉम द गोल्ड इटसेल्फ. अगर हम चना फ्यूचर, ये कॉमोडिटी चना जो हम कहते हैं, तो इसकी जो वैल्यू है वो कहां से डिराइव होगी, चना से. अगर हम कहते हैं सिल्वर का फ्यूचर उठा रही हूं मैं मार्केट से, तो इसकी वैल्यू कहां से डिराइव होगी, सिल्वर. अगर मैं कहती हूं रिलायंस का फ्यूचर उठा रहे हो आप, तो इसकी वैल्यू रिलायंस के शेयर से डिराइव होगी. आई होप यू समझ आ रहा है. आर यू एबल टू अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट? नो, लेट मी रिपीट दिस अगेन. मैं इसको दोबारा बताती हूँ, एक मिनट दो मुझे बस. इसमें क्या होता है, जो डेरिवेटिव प्रोडक्ट होते हैं, अगर आप किसी डेरिवेटिव, ये इसके इंस्ट्रूमेंट्स हैं. जैसे मैं कहती हूँ म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करना है मुझे, मैं कहती हूँ शेयर्स में इन्वेस्ट करना है, तो जैसे म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है, तो इसी तरह से मैं कहती हूँ फ्यूचर्स में इन्वेस्ट करना है. ये एक इंस्ट्रूमेंट है, ये एक टाइप है. जैसे जैसे मैंने गोल्ड का फ्यूचर उठा लिया, ठीक है, तो इस गोल्ड के फ्यूचर की वैल्यू कहां से डिराइव होती है, गोल्ड के प्राइसेस से. जैसे जैसे गोल्ड का प्राइस मूव करता है, इसका गोल्ड का फ्यूचर का भी प्राइस. ये एक डेरिवेटिव प्रोडक्ट है. डेरिवेटिव प्रोडक्ट में अच्छा, पहले मैं आपको ना इसका फ्यूचर्स की बात कर रहे हैं, हम फ्यूचर्स का कॉन्सेप्ट बताती हूँ. ये स्टैंडर्डाइज्ड कॉन्ट्रैक्ट होता है. मैं आपको एक मिनट बताती हूँ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट. ये एक टाइप है डेरिवेटिव प्रोडक्ट का. डेरिवेटिव प्रोडक्ट का एक टाइप है फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स. ये स्टैंडर्डाइज्ड कॉन्ट्रैक्ट होते हैं. स्टैंडर्डाइज्ड कॉन्ट्रैक्ट का मतलब होता है ये बिटवीन, लेट्स से इसमें स्टॉक एक्सचेंज इन्वॉल्व होती है. इफ यू टॉक अबाउट फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, तो ये जो
डीलिंग होती है इसके फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की, कहां पर होती है? स्टॉक एक्सचेंज पे. आप इसको अपने आप से डील नहीं कर सकते दो पर्सन. इसमें जब आप फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में डील करते हो तो ये आपको स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर डील करते हो, आप ये स्टॉक एक्सचेंज पे डील करते हो. ये स्टैंडर्डाइज कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, वो ही आप बाय और सेल कर सकते हो मार्केट के अंदर. फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट ये डेरिवेटिव प्रोडक्ट है, ये एक डेरिवेटिव डेरिवेटिव का इंस्ट्रूमेंट है. ये स्टैंडर्डाइज कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, स्टॉक एक्सचेंज पे डील होते हैं और इसके प्राइसेस फिक्स्ड होते हैं पहले से ही. मतलब जो जब आप उठाते हो लॉट साइज, सॉरी द लॉट साइज प्राइसेस, लॉट साइज प्राइसेस आर फिक्स्ड. ये समझ आया कुछ कुछ? प्लीज रेज योर हैंड्स इफ यू आर एबल टू अंडरस्टैंड. समझ आया है? नहीं समझ में आया? समझ आया है? ओनली वन पार्टिसिपेंट रेज द हैंड. औरों को समझ आया है? सबको नहीं, वन और टू पीपल, राइट? ओके लेट मी ट्राई टू एक्सप्लेन अगेन. मैं सारी विंडोज बंद कर देती हूँ, ये और ना खुले, है ना? ओके सो लेट मी टेक यू टू अ डेरिवेटिव. लेट्स से आपने, अगर मैं आपको कहती हूँ आप कैसे आप जैसे शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हो राइट, तो ये भी फ्यूचर्स भी एक टाइप का प्रोडक्ट होता है. फ्यूचर इज अ टाइप ऑफ प्रोडक्ट. मैं कहती हूँ मैंने गोल्ड का फ्यूचर उठाया, ठीक है, तो मैं लेट्स से मैंने गोल्ड का फ्यूचर उठाया मार्केट से, तो इसका लेट्स से 10 लाख रुपीस का है ये इंस्ट्रूमेंट मार्केट में, 10 लाख का है ये ये कॉन्ट्रैक्ट, 10 लाख रुपए का कॉन्ट्रैक्ट है ये मार्केट में, स्टॉक मार्केट में, स्टॉक एक्सचेंज पे मैंने ये उठाया. ये एक गोल्ड का फ्यूचर है जो कि 10 लाख का है एक कॉन्ट्रैक्ट, और वो स्टॉक एक्सचेंज पे मैंने बाय किया इसको, I purchased it. तो there must be, यहाँ buyer हूँ अगर मैं, तो there must be a seller as well here, जो इसको sell करेगा. तो buyer और seller के बीच में ही contract है, but ये किसके through होएगा? Dealing कैसे होएगी इसकी? Stock exchange के through. Please understand. अच्छा अब समझ में आएगा I think. Let's say there is a buyer, there is a seller, and there is a stock exchange in between. आप इसमें जब deal करते हो फ्यूचर्स में, तो आप लेट्स से गोल्ड का फ्यूचर मैंने उठाया, उठाया कहाँ से? स्टॉक एक्सचेंज से. इसकी पूरे की डीलिंग कहाँ पर होती है? स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू होती है. अगर किसी को बाय करना है तो भी स्टॉक एक्सचेंज, सेल करना है तो भी स्टॉक एक्सचेंज. तो आप इसके पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट जो स्टॉक एक्सचेंज पे अवेलेबल है, लेट्स से 10 लाख का ही अवेलेबल है, तो आप इसको, मैं बाय करना चाहती हूँ इस गोल्ड फ्यूचर को, ये एक प्रोडक्ट्स होते हैं जो मैं इसको बाय करना चाहती हूँ 10 लाख के इसको, राइट? तो ये किसके थ्रू मिलेगा मेरे को? स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू मिलेगा. आप कुछ समझ में आया? इज इट क्लियर? लाइक लेट्स से मैं कहती हूँ मैं सिल्वर का फ्यूचर बाय करना चाहती हूँ, लेट्स से उसका है 5 लाख का, ठीक है, तो ये मेरे को कहाँ से मिलेगा? स्टॉक एक्सचेंज. तो अगेन देयर विल बी अ बायर फॉर इट. लेट्स से 5 लाख का उठाना चाहती हूँ, पूरा का पूरा स्टैंडर्डाइज्ड है ये, इसको मैं अपने हिसाब से डिजाइन नहीं कर सकती, मैं जितनी क्वांटिटी चाहिए नहीं. यही फर्क है अब शेयर्स में और इसमें. जैसे शेयर्स का आप क्या करते हो, स्टॉक एक्सचेंज से शेयर्स को बाय और सेल करते हो, इसी तरह से आप ये फ्यूचर्स प्रोडक्ट्स को भी स्टॉक एक्सचेंज से बाय और सेल कर सकते हो. तो ये भी एक प्रोडक्ट है जो स्टॉक एक्सचेंज पे अवेलेबल होता है, और इसमें आप इसको डील कर सकते हो. लेकिन जैसे अगर आप शेयर्स में जब डील करते हो, तो लेट्स से आपको, आपके पास लाख रुपए, आपको लाख रुपए इन्वेस्ट करना है, तो आपकी मर्जी है. बट यहाँ पर ये जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, स्टैंडर्डाइज कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, लेट्स से सिल्वर का फ्यूचर, आप पूरी की पूरी क्वांटिटी लॉट साइज उठाना पड़ता है आपको 5 लाख. यहाँ पे लेट्स से गोल्ड का फ्यूचर है, तो उसका पूरा का पूरा लॉट साइज आपको उठाना पड़ेगा स्टॉक एक्सचेंज से, लेट्स से 10 लाख. तो आपने इसको बाय कर लिया. आई थिंक अब समझ में आया सभी को? बाकी अदर्स ऑल्सो प्लीज रिस्पॉन्ड. इज इट क्लियर और नॉट? ये समझ में आई है चीजें?
what I'm trying to tell you is, जैसे स्टॉक एक्सचेंज से आप शेयर्स को बाय करते हो, इसी तरह से स्टॉक एक्सचेंज भी डिफरेंट टाइप का प्रोडक्ट है जो अवेलेबल है. जैसे हम स्टॉक एक्सचेंज से शेयर्स को बाय और सेल करते हैं, इसी तरह से हम इन प्रोडक्ट्स को भी बाय और सेल करते हैं स्टॉक एक्सचेंज से. फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स जो होते हैं वो आप फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स जो होते हैं वो आपको स्टॉक एक्सचेंज पे बने बनाए मिलते हैं. अगर इतने का लॉट साइज है, आप इसमें लॉट साइज को चेंज नहीं कर सकते, अपने हिसाब से डिजाइन नहीं कर सकते. अगर आप ये कॉन्ट्रैक्ट, जितना भी स्टैंडर्डाइज कॉन्ट्रैक्ट है जो अवेलेबल है, आप उसी को बाय और सेल कर सकते हो इन केस ऑफ द डेरिवेटिव प्रोडक्ट्स. डेरिवेटिव में आई एम टॉकिंग अबाउट द फ्यूचर्स. फर्स्ट इंस्ट्रूमेंट है फ्यूचर. शेयर में आप अपने हिसाब से बाइंग और सेलिंग कर सकते हो, लेकिन इसमें आप अगर 10 लाख का लॉट साइज है तो आप उतना ही बाय कर सकते हो. अच्छा, अब एक चीज और, जब आप फ्यूचर्स में डील करते हो आपको पूरा मनी पे नहीं करना. सो लेट्स से आपको मार्जिन मनी पे करना होता है, इसमें ये कॉन्सेप्ट होता है. अगर लेट्स से सिल्वर का फ्यूचर है 5 लाख का, तो आपको मनी कितना देना होगा, मार्जिन मनी लेट्स से सिर्फ 10% है. इस 10% जो इसका मनी है, दैट इज कॉल्ड एज 50,000 rupees. आप 50,000 rupees देके ही इस कॉन्ट्रैक्ट को, इस पूरे सिल्वर के फ्यूचर के कॉन्ट्रैक्ट को आप बाय कर सकते हो. ये अब आपका हो गया. मार्केट में लेट बाइंग और सेलिंग कर सकते हो. ये लॉट साइजेस में अवेलेबल होता है, तो जो लॉट साइज होता है आपको उसी में बाइंग और सेलिंग करनी पड़ती है. आप अपने हिसाब से डिजाइन नहीं कर सकते, लेकिन इसमें आपको पूरा पैसा नहीं देना. अगर 5 लाख का ये है पूरा का पूरा लॉट, तो इसका मार्जिन मनी लेट्स से 10%, तो सिर्फ 50,000 दोगे तो ये पूरा कॉन्ट्रैक्ट आपका हो जाएगा फॉर सम पीरियड ऑफ टाइम. आई होप दिस इज क्लियर टू ऑल नाउ. दिस इज कॉल्ड एज अ फ्यूचर मार्केट. पर फ्यूचर में एक प्रॉब्लम होती है. फ्यूचर में ये मार्क टू मार्केट कॉन्सेप्ट होता है. इसमें मार्क टू मार्केट कॉन्सेप्ट, लेट से ये इसका एक ये लॉट साइज है. इसमें बहुत सारे जैसे इक्विटी शेयर्स में बहुत सारे शेयर्स होते हैं, ये टोटल अमाउंट है. तो लेट से एक फ्यूचर की कॉस्ट है 100 rupees. इसमें 100 rupees पर फ्यूचर, पर सिल्वर फ्यूचर. तो मार्क टू मार्केट कॉन्सेप्ट में क्या होता है कि जब दिन का, लेट्स से आपने ये बाय किए मंडे, प्लीज इसको ध्यान से देख लेना. लेट्स से आपने ये बाय किए ऑन मंडे, ठीक है, ये कॉन्ट्रैक्ट ये मंडे को परचेज कर लिया मार्केट से. नाउ मार्क टू मार्केट का क्या कॉन्सेप्ट होता है, 100 rupees पर सिल्वर फ्यूचर. एक फ्यूचर की वैल्यू कितनी है इसमें, 100 rupees पर फ्यूचर. तो मार्क टू मार्केट कॉन्सेप्ट होता है जब क्लोजिंग डे होता है. लेट से क्लोजिंग डे पे ये फ्यूचर की वैल्यू होगी 110 rupees, तो ये 10 rupees का प्रॉफिट हो गया आपको. ये 10 rupees का प्रॉफिट आपके मार्जिन मनी में एड होता रहेगा. नेक्स्ट डे ट्यूजडे को अगर क्लोजिंग प्राइस, ये इसमें एक बहुत मेजर फंडा होता है, इसमें क्लोजिंग प्राइस अगर चला गया 90 rupees, तो लास्ट ट्रेडेड प्राइस क्या था, -110, तो ये जो 20 rupees का नुकसान है ये आपसे चार्ज कर लेगा. ये जो आपका मार्जिन मनी है ना, इसमें से कटता रहेगा, ये प्लस माइनस होता रहेगा. मैं दोबारा से बता रही हूँ, फ्यूचर कॉन्सेप्ट है कि आपने लेट से ये पूरा का पूरा कॉन्ट्रैक्ट परचेज कर लिया स्टॉक एक्सचेंज से, आपको ये लॉट साइज में ही खरीदना पड़ता है 5 लाख का जैसे, और एक सिल्वर फ्यूचर की वैल्यू 100 rupees पर सिल्वर फ्यूचर, ठीक है. तो आपने 50,000 rupees मार्जिन मनी दे दिया. अब मार्क टू मार्केट कॉन्सेप्ट होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है. इसमें क्या होता है, मंडे को परचेज किया, मंडे का क्लोजिंग प्राइस लेट से 110 rupees है, तो आपने लास्ट बाय कितने में किया था, 100 rupees, तो 110 माइनस 100 इज 10 rupees, ये प्रॉफिट हो गया पर फ्यूचर आपको. तो ये 10 rupees के हिसाब से जो प्रॉफिट बनेगा, यहाँ पे कितने नंबर ऑफ फ्यूचर्स, कितने नंबर ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट हो गए आपके, नंबर ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, सिल्वर फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कितने खरीदे आपने, 5 लाख डिवाइडेड बाय 100, तो कितना आ गया, 50,000, इतना ही आएगा ना, 50,000 फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, नहीं 5,000 आएगा, सॉरी, है ना,
5000, अब ठीक है, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, तो एक फ्यूचर पे 10 रुपए का प्रॉफिट हुआ, तो 5000 पे कितना आएगा, 50,000, तो ये 100,000 रुपया बन गया आपका, ठीक है। ट्यूसडे को क्लोजिंग प्राइस चला गया 90, तो लास्ट ट्रेडेड प्राइस क्या था, 110, तो 90 माइनस 110, 20 का लॉस हो, 20 का लॉस इनटू 5000 इज इक्वल टू कितना हो गया, 1 लाख, ये आपके अमाउंट कट जाएगा मार्जिन मनी से। फिर वेडनेसडे का क्लोजिंग प्राइस अगर चला गया 100, तो लास्ट ट्रेडेड प्राइस क्या था, 90, तो ये क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया 10 रुपए इंटू 5000, तो ये कितना प्रॉफिट हो गया, 50,000, अगले दिन आपके अकाउंट में इतना चला। ये जो कॉन्सेप्ट होता है ना मार्क टू मार्केट, ये बहुत खतरनाक होता है, इसमें पैसे भी बनते हैं और ये लॉसेस में भी होता है। सो दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ द फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, आई होप इट इज क्लियर, ये समझ में आया है? यस मैम। दिस इज द मेन कॉन्सेप्ट ऑफ द फ्यूचर मार्केट, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट इस तरह से मार्केट के अंदर ट्रेड होते हैं, ठीक है। मेरे को अभी बिकॉज मैं अभी आपको ओवरव्यू दे रही हूँ इसका, ठीक है, तो ये ऑप्शंस का भी मैं एक बार आपको ओवरव्यू दे देती हूँ। ये मैंने अभी आपको दिया है फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स का, नाउ ऑप्शंस मैं आपको एक बार बता देती हूँ कि इसमें भी यू नो फ्यूचर्स और ऑप्शंस की बहुत मार्केट है इंडिया वर्ल्ड ओवर, नॉट इन इंडिया। इसमें अगर आप फ्यूचर्स की बात करो तो सबसे ज्यादा यू नो फ्यूचर्स और ऑप्शंस में ट्रेड होता है, एक होते हैं इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स टाइप है फ्यूचर का, ये है ना, जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया था कॉमोडिटी फ्यूचर का, कॉमोडिटी में जैसे सिल्वर और गोल्ड इज अ कॉमोडिटी फ्यूचर, है ना, इसी तरह से इंटरेस्ट रेट फ्यूचर, इसके ऊपर बहुत ट्रेड होता है। अगर आप मार्केट देखोगे ना इसकी निकाल के, सो इट बहुत ह्यूज मार्केट है इसमें। नेक्स्ट है ऑप्शन, ऑप्शंस में भी बहुत ट्रेडिंग होती है। इसके अंदर दो तरह के ऑप्शंस होते हैं, कॉल और पुट, इसको भी ध्यान से समझ ले प्लीज। यहां पर है बायर और यहां पर है सेलर, ठीक है। नाउ ये कॉन्ट्रैक्ट है बिटवीन बायर एंड सेलर। नाउ मैं आपको मेन इसका जो क्या कैसे ऑपरेट करता है ना ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट, तो वो बता रही हूँ। ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट है ये बेसिकली, है ना, तो ये डेरिवेटिव प्रोडक्ट है, इसको प्लीज ध्यान में रखना, दिस इज ऑल्सो अ डेरिवेटिव प्रोडक्ट। तो इसके अंदर डीलिंग कैसे होती है, ये टू टाइप्स के होते हैं, कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन। तो यहां पर एज अ बायर ऑफ अ कॉल ऑप्शन यू बिहेव, और एज अ सेलर ऑफ अ कॉल ऑप्शन, बायर ऑफ अ पुट ऑप्शन और सेलर ऑफ अ पुट ऑप्शन, राइट। तो ये कॉन्ट्रैक्ट जो होता है वो दो लोगों के बीच में होता है, अगेन एक बायर होता है जो सेलर होता है, ये बायर है ये सेलर है ऑफ कॉल ऑप्शन। तो यहां पर ये बाय करता है प्रोडक्ट को और यहाँ ये सेल करता है। ऑब्वियसली एक बायर होता है एक सेलर होता है ना, लेकिन ये बायर किसका है, कॉल ऑप्शन का, ये सेलर किसका है, कॉल ऑप्शन का। यहाँ पे ये बाय करेगा और ये सेल करेगा। अगर आप पुट की बात करो तो यहां पर ये सेल करेगा और यहां पर ये बाय करेगा जो भी प्रोडक्ट होगा। दैट इज द डिफरेंस बिटवीन द टू, कॉल एंड पुट। और ये जो बायर है वो कॉल ऑप्शन का बायर, और ये जो सेलर है वो कॉल ऑप्शन का सेलर है। ये बायर है वो पुट का है और सेलर भी पुट का है। यहां ये बाय करता है, यहां सेल करता है, और ये सेल और ये बाय, मतलब इट इज अ कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन टू पीपल। इसको आप एज वन देखोगे, ये एक कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है। अगर मैं लिखूं यहां पर ऐसे, एक दिस इज वन कॉन्ट्रैक्ट, दिस इज अनदर कॉन्ट्रैक्ट, व्हाट इज अनदर कॉन्ट्रैक्ट, ये दिस इज दिस कॉन्ट्रैक्ट, दिस इज वन कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन अ बायर एंड सेलर ऑफ कॉल। तो यहां पर बायर ऑफ कॉल जो होगा वो बाय करेगा कोई भी प्रोडक्ट और ये सेल करेगा। इसी तरह से दिस इज अनदर कॉन्ट्रैक्ट, या तो आप बाय कॉल को खरीदोगे या पुट को खरीदोगे, सिंपल एज दैट। या आप कॉल को खरीदते हो और या बाय पुट को खरीदते हो। तो पुट को अगर आप बायर एज अ बायर बिहेव कर रहे हो तो आप सेल करते हो, और
पुट को अगर आप सेलर बिहेव कर रहे हो तो आप बाय कर दो, ये ऐसे ही फंडा होता है इसमें, राइट? नाउ व्हाट इज हियर इंपॉर्टेंट, अब इंपॉर्टेंट क्या है, दिस इज तो सिंपल टर्म्स में मैंने आपको बता दिया. नाउ जो बायर होता है, ये वाले जो लोग होते हैं, सिर्फ बायर्स, दीज वंस, ध्यान देना अब इस चीज को, जो ये बायर्स होते हैं इनकी मर्जी होती है कि इस कॉन्ट्रैक्ट को मटीरियलाइज करें एट द टाइम ऑफ मैच्योरिटी और नॉट. लेट मी राइट इट हियर, द बायर ऑफ पुट और बायर ऑफ कॉल. ठीक है, लेट से यहां पे मैं आपको एक एग्जांपल देके भी समझा सकती हूँ इसको. लेट से यहां पे ये पर्सन है ए और यहां पे ये पर्सन है बी. ठीक है, तो इन्होंने सोचा कि ये गोल्ड बाय करेगा. लेट से दे एंटर इनटू अ कॉन्ट्रैक्ट टुडे. व्हाट इज द डेट टुडे? 29th December. नहीं, गलत बोल रहे, 29th December, राइट? टुडे इज 29th December 2023. ठीक है, दे एंटर इनटू अ कॉन्ट्रैक्ट, दिस पर्सन विल बाय समथिंग एंड दिस पर्सन विल सेल, राइट? नाउ लेट से द मैच्योरिटी डेट इज 31st January. ठीक है, 31st January आ गई. नाउ ये एक ही मर्जी पे है कि वो इस कॉन्ट्रैक्ट को मटीरियलाइज करे और 31st January या नहीं, इस कॉन्ट्रैक्ट को वो खत्म भी कर सकते हैं. अगर ये कॉन्ट्रैक्ट इसके फेवर में जाता है ऑन दैट डेट तो ये इसको मटीरियलाइज करेगा कॉन्ट्रैक्ट को, नहीं तो 31st January को ये इसको सीधा पॉइंट ब्लैंक मना कर देगा दैट आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन फुलफिलिंग द कॉन्ट्रैक्ट. ये बायर ऑफ द कॉल ऑप्शन पे डिपेंड करता है, ही वांटेड टू मटीरियलाइज द कॉन्ट्रैक्ट एट द टाइम ऑफ मैच्योरिटी और नॉट. सिमिलरली दिस सेम सिचुएशन हैपेंस विद द बायर ऑफ द पुट. बायर ऑफ द पुट, प्लीज अंडरस्टैंड, दिस सेम सिचुएशंस हैपन फॉर द बायर ऑफ द पुट. फॉर दिस बायर गेव हिम सम अमाउंट एट द टाइम ऑफ एंटरिंग इन टू द कॉन्ट्रैक्ट. मतलब लेट मी टेक यू हेयर. मैं एक मिनट, ये पीपीटी खोल के एक मिनट आपको बता रही हूँ. प्रीमियम अमाउंट, राइट? सो दिस अमाउंट इज कॉल्ड एज द प्रीमियम अमाउंट. तो जब ये कॉन्ट्रैक्ट दोनों लोगों के बीच में हुआ है, ठीक है, तो वो प्रीमियम होता है जो ए इसको पे करता है. लेट से इसको चलो हाइपोथेटिकल एग्जांपल में लेते हैं कि इनके बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट है, लेट से 1 lakh का हुआ है, ठीक है, तो एट द टाइम ऑफ जब ये कॉन्ट्रैक्ट स्टार्ट हो रहा है तो ये लेट से इसको ए पे कर रहा है बी को प्रीमियम मनी, प्रीमियम अमाउंट, दैट इज लेट से 5000 rupees. ये एग्जाम्पल है, बिल्कुल हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल है. क्यों? क्योंकि ए इस कॉन्ट्रैक्ट को मटीरियलाइज करे ना करे, ये ए पे डिपेंड करेगा एट द टाइम ऑफ मैच्योरिटी. फॉर दिस ही हैज टू पे अ सर्टेन काइंड ऑफ प्रीमियम टू बी, लेट्स से 5000 rupees एट द टाइम ऑफ इनिशिएशन ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट. जब 29 December 2023 को ये दो लोग कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हुए थे, लेट्स से द अमाउंट ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट इज 1 lakh, तो ए को बी को उसी टाइम पे प्रीमियम अमाउंट भी देना होता है. वो डिसाइड होता है, वो 10% ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट और समथिंग लाइक दैट होता है. तो लेट्स से 5000 rupees, तो जो बायर होता है कॉल का या बायर होता है पुट ऑप्शन के, उनकी मर्जी होती है इस कॉन्ट्रैक्ट को एट द टाइम ऑफ मैच्योरिटी फुलफिल करें या नहीं. सो दिस इज कॉल्ड एज एन ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट एंड दिस इज अ पार्ट ऑफ द डेरिवेटिव. सब कुछ कुछ फर्क तो डालना ही होता है ना. सो दिस इज व्हाट द डिफरेंस इज इनटू दिस. ये समझ आया? ये समझ आई ये चीज? प्लीज रेज योर हैंड इफ इट इज क्लियर. इज इट क्लियर? प्लीज रेज योर हैंड इफ इट इज क्लियर और नॉट.
एंड यू नो ऑप्शंस की ना डिफरेंट स्ट्रेटजीज होती है. आई थिंक अभी मेरे पास नहीं है और ये बहुत इनडेप्थ है ये जो है पूरा का पूरा. तो इसमें ना बहुत सारी स्ट्रेटजीज होती हैं जब आप देखते हो ना कि मतलब सिर्फ ये एक स्ट्रेटजी ये तो एक ही है सिंपल है कॉल और पुट मैंने अभी आपको दिखाया. तो लोग क्या करते हैं कभी कॉल बाय कर लेते हैं और पुट भी बाय कर लेते हैं. तो ये इनके ऊपर डिपेंड करता है दो कॉल बाय कर लेते हैं दो पुट बाय कर लेते हैं. तो डिफरेंट स्ट्रेटजीज को बेस बना के वो बाइंग और सेलिंग करते हैं व्हेन दे टॉक अबाउट द ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट. सो दिस इज हाउ दे डील इन द ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट्स. So I think that is all from my side today. Any question, any query? Kisi ko koi doubt, koi question? Yeah. One doubt. Hanji Dhananjay ji. Madam. In case of masala bond, it has to be NRI only or anybody? NRI. This is mainly for NRI. Also. NRI. No, okay. NRI. Outside India, they collect money. Yeah, that I understand. But foreigner can invest or he can't invest? He can invest. Masala bonds. Haan, foreigner hi to kar sakta hai. NRIs to kar sakte hai isme. No. The NRI is non-resident Indian, but somebody who is staying outside is not Indian. So can he also invest there? Yes. Okay. Thank you. NRI का तो मतलब क्या होता है basically? Non-resident Indian का मतलब होता है कि जो यहाँ पर नहीं होता है ना basically? He's asking about the foreign investors. Yes, yes, correct. अच्छा आप यहाँ पर और आपने foreign country में invest करना है आप ये कह रहे हो? Yes. No. Somebody is staying outside. He's not an Indian, but he wants to invest in masala bonds. So he can do it, sir. He can invest. But in Indian currency. हाँ, in Indian currency. वो उसको yes, buy कर रहा है. He needs to buy that. Yes, yes. Yeah. Okay. Thank you. I hope everybody has understood these concepts and all that. सबको समझ में आया?